आखिर ये ट्रक तेजी से इस जगह पर आकर क्यों लुढ़क जाता है और इसके पीछे भी एक ट्रक लुढ़का हुआ है? क्या ये ट्रक के आराम करने की जगह है? वेल, ऐसा नहीं है, बल्कि ये तो जान बचाने का जुगाड़ है। दरअसल इस जगह को रनवे ट्रक एस्केप रैंप कहा जाता है, जिसमें लगभग 3 फीट गहराई तक और 26 फीट दूरी तक रेत और कंकड़ भरे होते हैं। जब किसी ट्रक या किसी दूसरे वाहन का ब्रेक फेल हो जाता है और ड्राइवर का कंट्रोल उस वाहन पर नहीं रहता, तो वो इस जगह पर आकर अपने ट्रक को घुसा देता है और वह ट्रक रुक जाता है, जिससे ड्राइवर की जान और ट्रक की जान